हेलो दोस्तों, मैं हूँ मुर्गी का अंडा। अरे यार, मैडम ने मुझे इस पौधे पर बैंगन जैसा क्यों लटका रखा है? मैं अभी अंडा फोड़ लेती हूँ। अरे नहीं, ये मैडम तो मुझे चम्मच से मार रही है। अरे बाप रे, इस मैडम ने तो मुझे फोड़ दिया। अरे यार, अबे मैडम मुझे किचन में लेकर क्यों आ गई? अरे बाप रे, इस मैडम ने तो मुझे गरम तवे पे डाल दिया। अरे यार, ये तवा कितना गरम है। अरे मम्मी रे मम्मी, बचाओ। मैं अभी ऑमलेट प्लेट में डाल देती हूँ। अरे यार, इस मैडम ने तो मेरा ऑमलेट बना दिया। मैं अभी ऑमलेट खा लेती हूँ। अरे नहीं, इस मैडम ने तो मुझे खा लिया।